हेलो गाइस, गुड मॉर्निंग। तो कैसे हो आप सब? आई होप कि सारे अच्छे होंगे गाइस। तो आज हम लोग आए हैं तिरुफोल, जो तिरुफोल बुड़मू एरिया में पड़ता है एंड बहुत नीचे जाना है। अभी देख सकते हैं, अभी हम लोग बहुत ऊपर में हैं। अब ये हम लोग यहाँ से नीचे जाएंगे फॉल की ओर। तो गाइस आप लोग वीडियो में बने रहिए। एंड गाइस अभी हम लोग यहाँ नीचे जा रहे हैं, नीचे की ओर। और यहाँ पे सीढ़ी बना हुआ है, देख सकते हैं आप लोग। अभी वहाँ हम लोग जाना है, वो जो पानी आप लोग को दिख रहा है झरना नीचे। और वो शमीर, कृष्णा और दीदी है सुप्रीति दी। ना बेबी रुको। गैस तो कैसा दिख रहा है सीढ़ी, आप लोग देखिए। वैसे एक बार इधर एक बार उधर, ऐसे जिगजैग करके जाना है। एंड वो जो पानी दिख रहा है वहाँ पे हम लोग को जाना है अभी। गाइस तो अभी नीचे उतरने के टाइम पे तो कुछ वैसे थकान महसूस नहीं हो रहा है और वैसा कुछ नहीं लग रहा है, पर चढ़ने के टाइम में बहुत ख़राब लगने वाला है। एंड गाइस तिरुफोल पूरा सब साइड से जंगल है और तिरुफोल इधर है, बीच में नदी है। एंड पानी इधर से गिर रहा है, वो झरना आपको दिख रहा होगा हल्का हल्का। गाइस तो दीदी और कृष्णा और समीर वो लोग पूरा नीचे उतर गए हैं और मैं तो अभी आधा भी नहीं उतरा हूँ। और वो लोग बोल रहे कि जल्दी आ, तुम आज ही उतर जाएगा नीचे बोल के बोल रहे हैं। गाइस तो मेरा पैर उतरने टाइम ही दुख रहा है, पता नहीं चढ़ने के टाइम मेरा हालत बहुत ख़राब होने वाला है। और वहाँ पे आप लोगों को दिख रहा होगा झरना, वो मेरे पीछे झरना दिख रहा होगा, वहीं से नीचे गिर रहा है पानी। एंड इसी को तिरुफोल बोलते हैं। और ये एक पिकनिक स्पॉट भी है, यहाँ पे आप पिकनिक बनाने भी आ सकते हैं। और नया साल में यहाँ काफ़ी लोग आए हैं पिकनिक बनाने के लिए। गाइस तो वो रहा झरना जहाँ से पानी गिर रहा है। एंड वहाँ पे काफ़ी सारे लोग भी गए हैं, वहाँ आपको दिख रहा होगा कैमरा में। तो अब यहाँ सुप्रीति नदी क्रॉस कर रही है और दीदी अच्छा से है ना, तो दीदी पार हो गई। अभी समीर का बारी। समीर चलो। जो वो तिरुफोल का झरना है वहाँ से पानी गिर रहा है, वही पानी बह के इधर आ रहा है। और ये नदी से हम लोग पार कर रहे हैं। एंड वहाँ पे कुछ लोग गए हुए हैं, वहीं पे हम लोग जा रहे हैं। गाइस तो ये चट्टान से बना हुआ रास्ता, यहाँ पर रास्ता तो दिख नहीं रहा है पर चट्टान पे ऊपर, चट्टान पे ही है हम लोग को जाना है। गाइस तो ये रास्ता कम डेंजर ज़्यादा लग रहा है। एंड यहाँ पे कोई स्लिप कर गया तो सीधे जाके वहाँ गिरेगा, सीधे उस गड्ढा में जाके गिरेगा। एंड नहीं, हम नहीं जाने सकेंगे। दीदी आराम से है ना। गाइस तो यहाँ का रास्ता बहुत ही खतरनाक है। एंड ये जो जेड है उसको पकड़ के जाना पड़ता है उधर। और दीदी तो पार हो गई, समीर भी पार हो गया, तो कृष्णा भी पार हो गया, अभी मेरा पारी। गाइस तो मैं भी पार हो गया, डर तो बहुत लग रहा था पर किसी तरह पार हो गए वहाँ से। एंड वो आप देख सकते हैं कि झरना से पानी गिर रहा है। एंड तो गाइस जहाँ पे हम लोग आना था वहाँ पे हम लोग आ गए हैं। एंड यहाँ पे बहुत सारे लोग नहीं आ सकते हैं, जो यंग लोग हैं अभी वो लोग ही आ सकते हैं। काहे कि यहाँ पे जो चढ़ने के लिए बनाया गया है, चढ़ने के लिए तो बनाया गया नहीं है, जो आदमी लोग आते हैं उसी से रोड बन गया है।
तो वहाँ चढ़ने में बहुत दिक्कत होता है, तो इसकी वजह से जो ओल्ड लोग हैं वो तो आ नहीं सकते हैं। और यहाँ पे ऐसे लग रहा था जैसे ट्रिपिंग के लिए आए हुए हैं, वैसे टाइप भी लग रहा था यहाँ चढ़ने में। एंड पीछे झरना दिख रहा है एंड समीर, कृष्णा और दीदी। दीदी है और ये समीर है और यहाँ पे ब्लॉग बन रही है। यू नो गाइस, तो झरना के पास से हम लोग निकल गए हैं और अभी हम लोग जा रहे हैं नीचे। झरना के पास हम लोग फ़ोटो खिंचाने के लिए आए थे, फ़ोटो खिंचा लिया, अभी जा रहे हैं। ये कृष्णा बेबी जो कि गोप्रो में वीडियो बनाते जा रहा है। और ये चट्टान, पैर फिसला मतलब नदी में। एंड तो गाइज यहाँ पे ड्रोन उड़ाने का कोई मतलब नहीं है, मतलब कोई फ़ायदा नहीं है। ड्रोन हम लोग ऊपर से उड़ाएंगे। एंड अभी हम लोग जा रहे हैं ऊपर ड्रोन उड़ाने के लिए। एंड इधर दीदी, चलिए दी ऊपर। पसंद आया क्योंकि बताओ। एंड गाइज अभी हम लोग ऊपर जा रहे हैं और दीदी सीढ़ी काउंट करते आ रही है। गाइस तो दीदी को लास्ट में पूछेंगे कि कितना सीढ़ी है तिरुफोल का, क्योंकि दीदी सीढ़ी की काउंट करते आ रही है। और अभी कितना 50 सीढ़ी भी नहीं चढ़े होंगे और थक गए। और वो कृष्णा और समीर तो जाके वहां पे बैठ गया। दीदी कितना सीढ़ी हुआ है अभी तक? 120। तो 120 सीढ़ी हम लोग चढ़ गए हैं और पसीना बहुत आ रहा है। इतना ठंड में भी पसीना आ रहा है। और 1-2 बार और उतरना और चढ़ना कर लिए तो 2-3 kg वेट ऐसी घट जाएगा मेरा तो। और वो सीढ़ी ख़त्म ही नहीं होने वाला है, ऊपर जाना है अभी। वहाँ दिख रहा होगा लास्ट तक। इस तो बहुत भयानक थक गए हैं और यहाँ से और ऊपर नहीं चढ़ा जा रहा है। दी तो नीचे से कितना सीढ़ी चढ़े अभी? अब 254 हो गया है। अभी 254 और अभी 150 या 200 सीढ़ी और बचा हुआ है चढ़ने के लिए। एंड आप लोग पीछे सीढ़ी देख के अंदाज़ा लगा सकते हैं कि हम लोग कितना ऊपर आ गए अभी। गाइस तो नक्टा पहाड़ चढ़ने में हम लोग इतना नहीं थके थे जितना तिरुफोल से ऊपर चढ़ने में थक गए हैं। एंड नक्टा पहाड़ का वीडियो मैंने अपने चैनल पे डाला हुआ है, आप लोग वहाँ जाकर नक्टा पहाड़ का वीडियो देख सकते हैं। जबकि नक्टा पहाड़ में चढ़ने के लिए सीढ़ी भी बनाया हुआ नहीं था, जब यहाँ तो तिरुफोल में उतरने और चढ़ने के लिए सीढ़ी बनाया हुआ है, फिर भी हम लोग इतना ज़्यादा थक गए। एंड गाइस दीदी का कहना है कि किसी को अगर पनिशमेंट देना है कोई चीज़ का तो आप आइएगा, बोलिएगा अच्छे से कि चलो हम तुमको घुमा के लाते हैं, और तिरुफोल लाइएगा, उसको ऊपर से नीचे ले जाइएगा और नीचे से ऊपर लाइएगा बस। एंड ये रहेगा पनिशमेंट, दीदी का ये कहना है। गाइस तो तिरुफोल का जो सीढ़ी वो 324 है, मतलब और पूरा होपलेस हो गया, थक गए, पूरा पसीना हो गया, पूरा पसीना छू रहा है। गाइस तो अभी हम लोग ड्रोन उड़ाने वाले हैं एंड आप लोग को तिरुफोल का ड्रोन शॉट भी इंजॉय करवाने वाले हैं। एंड इधर समीर वहाँ पे ड्रोन को रख रहा है, वो देख सकते हैं आप लोग वहाँ पे। एंड इधर कृष्णा रिमोट लेके खड़ा है एंड ड्रोन उड़ने के लिए रेडी है। एंड आप लोग ड्रोन शॉट इंजॉय कीजिए।